तो फ्रेंड आज मैं आप लोगों को मैं अपने आईफोन का बैक कैमरे का ब्लर प्रॉब्लम सॉल्व करके दिखाने वाला हूँ। फ्रेंड देख सकते हैं मैं एक रबड़ का टुकड़ा ले लिया हूँ और उसे सेलो टेप पे चिपका दिया हूँ। और फ्रेंड ये प्रॉब्लम इसलिए हो रहा है क्योंकि जो कैमरे का बीच वाला हिस्सा रहता है वाइब्रेट होने की वजह से ये प्रॉब्लम होता है। तो फ्रेंड मैं उसको वहीं पे लगा दूंगा और फिर पैक करूँगा तो आप लोग देख सकते हैं कि वो ब्लर नहीं होगा। और ये ट्रिक हर आईफोन के कैमरे में आप यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं कि मेरा वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है, कैमरा भी क्लियर आ रहा है। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो, सब्सक्राइब माय चैनल।